अब रुक करते हैं शोरकोट का, जहां पर हमारे नुमाइंदा चौधरी अब्दुल रहमान की रिपोर्ट के मुताबिक शोरकोट कैंट रोड खुमानावाला चौक दो मोटरसाइकिल आपस में टकराने की इतला पर रेस्क्यू टीम रवाना। कंट्रोल रूम में मौसूल शुदा कॉल में कॉलर ने बताया दो मोटरसाइकिल आपस में टकरा गए। रेस्क्यू कंट्रोल ने नजदीकी एम्बुलेंस को मूव करवाया। रेस्क्यू 1122 की टीम बर वक्त रिस्पॉन्स देते हुए जय हादसा पर पहुंची। हादसे के नतीजे में बुध राजबाना और ट्रक नंबर 498 के रिहायशी मोहम्मद रियाज वल्द बशीर अहमद उम्र 40 साल और नुशेर वल्द हाजी वारिस उम्र 25 साल शदीद जख्मी हो गए। रेस्क्यू 1122 के एहलकारों ने बर वक्त रिस्पॉन्स करके जख्मी अफराद को इब्तिदाई तिब्बी इमदाद फराहम करते हुए तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल शोरकोट शिफ्ट कर दिया।